हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू सिस्टर गपशप। मैं हूँ सपनाली। आपका सिस्टर गपशप में सबका स्वागत है। आज का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है, जिसमें हम देखेंगे होममेड रेमेडीज, घरेलू उपचार सर्दी और खांसी के लिए बच्चों के लिए। बच्चों को हमेशा सर्दी खांसी रहती है, लेकिन हर वक्त तो एंटीबायोटिक नहीं दे सकते। उसके लिए ये कोई होम रेमेडीज। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना। जैसे हम सबको पता है, सर्दी हो या गर्मी हो, बच्चों को तो सर्दी खांसी होती रहती है, लेकिन हर वक्त एंटीबायोटिक की जरूरत बिल्कुल नहीं है, क्योंकि हम आपके लिए लेके आए ये कोई खास घरेलू उपचार और होम रेमेडीज। फर्स्ट ऑफ ऑल, सर्दी होता कब है? जब बेबीज को, टॉडलर्स को, बच्चों को एयर से, नहीं तो थ्रू फूड, वाटर से, पानी में से, नहीं तो किसी इन्फेक्टेड पर्सन के टच से अगर कोई इन्फेक्शन हुआ तो बच्चों को सर्दी खांसी का प्रॉब्लम स्टार्ट होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल, हम लोगों को ये सर्दी खांसी नहीं होना चाहिए, इसलिए प्रिकॉशंस लेना चाहिए। लाइक प्रॉपर हाइजीन मेंटेन करना चाहिए, हम लोगों को हैंड वॉश करते रहना चाहिए, सैनिटाइजर का यूज करना चाहिए। हाइजीन मेंटेन करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिससे हम बच्चों को सर्दी खांसी होने से बचा सकते हैं। इफ सपोज ये सब करने के बाद भी बच्चों को सर्दी हो गई तो हमको क्या करना चाहिए? फर्स्ट ऑफ ऑल, बच्चों को सर्दी के दो टाइप रहते हैं। एक होता है वेट कफ, दूसरा होता है ड्राई कफ। वेट कफ में जो फेलगम रहता है, जो म्यूकस रहता है, वो थ्रोट और नोज में रहता है, जिससे हमको पता चलता है कि अब म्यूकस है, तो दैट इज अ वेट कफ। और ड्राई कफ में बच्चों को खांसी सर्दी रहती है, लेकिन फेलगम और म्यूकस कुछ भी नहीं रहता। तो ये जो कफ है, जो ड्राई कफ और वेट कफ है, उनके लिए अगर हम ये फॉलोइंग जो मैं बता रही हूँ रेमेडीज करने से डेफिनेटली आपके बच्चों को यूज होगा, क्योंकि मैं मेरी बेटी को हमेशा ये रेमेडीज यूज करवाती हूँ और उसको हमेशा इससे रिलीफ मिलता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आपका बच्चा ब्रेस्ट फीड पे है तो प्लीज मदर्स कंटिन्यू विथ योर ब्रेस्ट फीड। ब्रेस्ट फीड को माँ के दूध के जैसा पूरी दुनिया में और कौन सा भी मेडिसिन नहीं है जिससे बच्चों का इम्यूनिटी बढ़ता है, जिससे बच्चों को हेल्थी बनाने में हेल्प होता है। इसलिए अगर बच्चों को सर्दी खांसी जो भी प्रॉब्लम होने से भी आपको आपका दूध नहीं छोड़ना चाहिए। अगर ये ब्रेस्ट फीड होने के बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है नेजल ड्रॉप्स। बच्चों को नॉर्मली क्या होता है, जब भी सर्दी होता है तब उनका नेजल पैसेज ब्लॉक हो जाता है, तो उसकी वजह से बच्चे लोगों को सांस लेने में तकलीफ होती है, बात करने में तकलीफ होती है। लाइक उनको जो भी नॉर्मल रेगुलर एक्टिविटीज है वो करने में तकलीफ होती है। तब क्या करना चाहिए? जो नेजल ड्रॉप्स है, जस्ट बच्चे को थोड़ा हेड एलिवेटेड करके उसमें 2 ड्रॉप्स ऑफ नेजल ड्रॉप्स डालना है, जिससे क्या होगा, जो म्यूकस है पास ऑन होगा, जो नेजल पैसेज है वो क्लियर हो जाएगा। ये बहुत ज्यादा हेल्प होता है। अगर इतना सब करके भी, नेजल ड्रॉप डालने के बाद भी अगर म्यूकस ब्लॉक है, म्यूकस ब्लॉकेज है, अभी भी अब तक नेजल क्लियर नहीं हुआ है, तो आपको नेजल एस्पिरेटर का यूज करना चाहिए। अच्छे कंपनी का एस्पिरेटर में आप इन्वेस्ट करो। एस्पिरेटर से आपको जो भी म्यूकस है जस्ट एक प्रेस करना है, बलून जैसा रहता है, प्रेस करना है, रिलीव करना है, जिससे जो भी म्यूकस नेजल पैसेज में है वो बाहर आ जाएगा और बच्चे को तुरंत ही रिलीफ हो जाएगा। ये बहुत ज्यादा इफेक्टिव मेथड है बच्चों को ब्लॉकेज नोज क्लियर करने के लिए। उसके बाद जो आता है, हम सबको पता है, हर एक के घर में अवेलेबल रहता है, छोटी सी चीज है लेकिन बहुत ज्यादा यूज होता है, वो है टर्मरिक। यस फ्रेंड्स, टर्मरिक, हल्दी सबके घर में अवेलेबल होता है। हल्दी हम लोग पुराने जमाने से, वेदों से पता है हम लोगों को कि हल्दी एक एंटीबायोटिक का काम करती है, एक इम्यूनिटी बूस्ट करने में काम करती है, एक हीलिंग प्रॉपर्टीज के साथ आती है। तो हम लोग इसलिए हल्दी नॉर्मली हमारे खाने पीने के रेगुलर इसमें हल्दी का यूज होता है। तो आपको करना क्या है, एक थोड़ा हल्दी लेके, 1 स्पून हल्दी लेके उसमें वार्म वाटर मिक्स करना है, एक पेस्ट रेडी करना है और बच्चों को चेस्ट को, बच्चे के थ्रोट को, बच्चों को फोरहेड को, बच्चों के बैक को, बच्चों को पाम को और बच्चों के पैर को लगा के आपको बच्चों को सुला देना है। उससे क्या होता है, जो भी म्यूकस है, जो भी बच्चों को है, वो सब म्यूकस मेल्ट होके उसको ऊज आउट करने के लिए हल्दी डेफिनेटली हेल्प होता है। बहुत यूजफुल रेमेडी है और
इसमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखा जाता है। अगर आपका बच्चा दूध पीता है तो एक पिंच ऑफ हल्दी दूध में मिक्स कर दीजिए और बच्चे को पिला दीजिए। इससे आपको खांसी में, आपके सर्दी में, इनफैक्ट इम्यूनिटी बढ़ाने में आपको डेफिनेटली हेल्प होगा। अगर बच्चा दूध नहीं पीता है तो वार्म वाटर में थोड़ा सा पिंच ऑफ हल्दी मिक्स करके आप देने से भी यूजफुल होगा। नेक्स्ट जो आता है वो है मस्टर्ड ऑयल मसाज। नॉर्मली तो हम लोग बच्चों को नहलाने से पहले मसाज करते ही है, जो बहुत अच्छी चीज है, जिससे बच्चों को थोड़ा रिलीफिंग फील होता है, जिससे बच्चों को रिलैक्स फील होता है। लेकिन अगर सर्दी खांसी का प्रॉब्लम है तो मस्टर्ड ऑयल कैसे बनाना है उसका मैं एक वीडियो शेयर करूंगी, जो आपको बाद में डेफिनेटली देखोगे, जिसमें मस्टर्ड ऑयल को आपको बच्चों को अच्छे से आपके पैर को, सर को, आपके चेस्ट को, आपके बैक को अच्छे से मसाज करके बच्चों को 2 आवर्स तक ढक के रखना है। इधर तुम सॉक्स पहनो, अच्छे गर्म कपड़े पहनो, नहीं तो ब्लैंकेट डाल के बच्चों को सुलाओ, जिससे आपको एक्सपोज नहीं करना चाहता बच्चों को। इधर तुम नैप टाइम के पहले 2 आवर्स उसको सुलाने से पहले अगर आपको मस्टर्ड ऑयल का मसाज करके अगर उसको सुलाओगे, बाद में उसको नहलाओगे, तो डेफिनेटली ये यूजफुल रेमेडी है। उसके बाद आता है, ये सब नॉर्मल प्रोसीजर में बच्चों का क्या होता है, सर्दी जब स्टार्ट होता है, खांसी स्टार्ट होता है, बच्चा फूड इंटेक लेना कम कर देता है, बच्चों रिजेक्ट करता है हर चीज को। तो नॉर्मली हम लोगों को क्या करना चाहिए, ये कंडीशन में बच्चों को मैक्सिमम लिक्विड फूड पे डालना चाहिए, लाइक सूप्स, थोड़ा जूसेस, वार्म सूप, नहीं तो थोड़ा पतला वाला खिचड़ी, जैसे कि बच्चों को निगलने में तकलीफ ना हो, बच्चों को ज्यादा चबाना नहीं चाहिए और चबाना नहीं पड़ेगा, और बच्चों को भी फूड इंटेक उसमें मेंटेन हो जाएगा। इसके बाद जो आता है वो बहुत ज्यादा इफेक्टिव है, जो है स्टीम। आपको सबको पता है, नॉर्मली हम लोग भी घर में अगर हम लोगों को सर्दी हो तो स्टीम लेता है, लेकिन अगर छोटा बच्चा है तो उसको स्टीम कैसे लेना चाहिए। आपका बाथरूम है, उसमें क्लोज करो, वेपराइजर ऑन करो, पूरा स्टीम 10 मिनट्स तक उसमें क्लोज बाथरूम में आने दो। अगर आपके पास गीजर है, आइदर स्टीमर नहीं तो गीजर ऑन करके गर्म पानी छोड़ो, उसका भी वाफ आ जाएगा। पूरा वाफ आने के बाद जो भी वेपर बाथरूम में, पूरा क्लोज बाथरूम में रहता है, उसमें बच्चे को 5 मिनट्स तक लेके जाओ, वो भी अगर ब्रीथ करे, वो वेपर जो ब्रीथ करे, उसमें भी बच्चे को रिलीफ होने में डेफिनेटली यूज होता है। अगर बच्चा थोड़ा बड़ा है, टॉडलर ऐसे थोड़ा बड़ा है, 2-3 एज का है, अगर वो थोड़ा समझने लगा है, तो आपको डायरेक्टली उसको अंडर पेरेंटिंग ऑब्जर्वेशन आपको उसको स्टीम दे के ये स्टीम का डेफिनेटली यूज करवा सकते हो। बट बहुत सारे पेरेंट्स का ये रहता है कि बच्चों को सर्दी है, दिन भर तो बच्चा एक्टिव रहता है, लेकिन रात में उसको नींद नहीं होता, रात में अच्छे सोता नहीं। क्योंकि क्या होता है, जब बच्चा सोता है उसका हेड डाउन पोजीशन में अगर रहने से ये नेजल पैसेज ब्लॉक हो जाता है, तो उसको अच्छे से ब्रीदिंग करने में तकलीफ होती है, ब्रीथ नहीं कर पाता। तो उसमें क्या करना चाहिए हम लोगों को, पेरेंट्स को, बच्चे को थोड़ा पतला एक ये रख के, पिलो रख के उसको स्लैंटिंग पोजीशन में सुलाना चाहिए, जैसे कि थोड़ा हेड अप रहने से उसको ब्रीदिंग करने में कोई तकलीफ ना हो और वो अच्छे से रात भर नींद ले सके। ये सब सर्दी खांसी के पीरियड्स में बच्चों को डिहाइड्रेट होना नहीं चाहिए। बच्चों को डिहाइड्रेट नहीं होने के लिए उनको विटामिन सी के जूसेस दे सकते हो, अलग अलग फ्रूट्स के जूसेस दे सकते हो, लेकिन सर्दी खांसी है तो देख के जूसेस देना, उसको सूप पिला सकते हो, वार्म वाटर पिला सकते हो, मिल्क पिला सकते हो, लिक्विड डाइट उन पे तो बोला ही है मैंने जैसे कि, लेकिन उनको डिहाइड्रेट नहीं करना चाहिए, हाइड्रेटेड रहना चाहिए। ये बहुत छोटी छोटी चीजें हैं, बहुत बहुत छोटे रेमेडीज है, लेकिन डेफिनेटली यूज होगा। ज्यादा से ज्यादा एंटीबायोटिक का यूज अवॉइड करना चाहिए। अगर ये इनिशियल स्टेज में आपके बच्चे का सर्दी खांसी का प्रॉब्लम है तो ये रेमेडीज 100% यूज होती है। अगर आपका बच्चों का सर्दी खांसी बहुत दिनों से प्रोलॉन्ग है, कम नहीं हो रहा है, तो आपको एक बार डॉक्टर को जाके कंसल्ट करना चाहिए। और हर एक बच्चे की बॉडी, हर एक बच्चे का इम्यूनिटी अलग रहता है, हर एक बच्चों को ये रेमेडीज अलग अलग तरीके से एक्ट होते हैं। तो आपके बच्चों को कौन सा रेमेडीज करेक्ट यूज होता है वो देख के आप यूज करते रहना। आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर करना। थैंक यू सो मच।